नमस्ते दोस्तों, मैं अदिति पटेल आप सबका स्वागत करती हूँ अदितिस किचन में। दोस्तों आज हमारे यहाँ पे काफ़ी तेज़ बारिश हो रही है और काफ़ी ज़्यादा ठंडी ठंडी हवा भी चल रही है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इस मौसम में एक गर्मा गर्म हर्बल टी बना लेते हैं। दोस्तों ये हर्बल टी आपको इम्यूनिटी बूस्टर का भी काम करती है और किसी को अगर सर्दी या कफ़ हो गया हो तो उसमें भी ये राहत देती है। तो आइए शुरू करते हैं ग्रीन टी बनाना। तो इसके लिए मैं ले रही हूँ 2.5 कप पानी। इसे हमें थोड़ा सा हल्का उबाल लेना है पहले। अब इसमें थोड़ा थोड़ा सा उबाल आ गया है तो अब मैं इसमें डालूँगी 7 से 8 तुलसी के पत्ते। ये मैंने थोड़े से तोड़ के इसमें डाले हैं। ये फ्रेश तुलसी के पत्ते लिए हैं। ये आधा टीस्पून अदरक का कद्दूकस करके मैंने अदरक को डाला है। ये आधा इंच अदरक मैंने लिया था। ये सौंफ डाली है आधा टीस्पून। ये 2 टुकड़े मैंने दालचीनी के लिए हैं, वो डाल दिए। ये 2 लौंग ली है, वो भी डाल दी। अब ये आधा टीस्पून मैंने अजवाइन डाल दी है और 4 से 5 मैंने काली मिर्च को कूट लिया था, वो भी मैंने इसमें डाल दी है। अब मैं इसमें डालूँगी ये थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट, काला नमक। बिल्कुल थोड़ा सा डालना है, ज़्यादा नहीं। और अब इसमें गैस को धीमे कर लिया है मैंने और इसे हमें 7 से 8 मिनट तक उबालना है। तो अब ये उबल के थोड़ा सा कम हो गया है तो अब मैं इसमें हल्दी डाल रही हूँ, आधा टीस्पून हल्दी। और इसे ढक के मैंने गैस को ऑफ कर दिया है। अब इसे ढक के 1 मिनट के लिए छोड़ देना है। तो हमारा हर्बल टी तैयार हो गया है। तो अब इसे छान लेते हैं और इसे हमें गर्मा गर्म सर्व करना है। आप चाहो तो इसमें थोड़ा सा नींबू का रस और गुड़ भी डाल सकते हो। मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा शहद। नींबू का रस भी विटामिन सी देगा तो वो भी आपके लिए फ़ायदे कारक है। तो ये 2.5 कप में से मैंने 2 कप बना लिया है। अब मैं इसमें थोड़ी सी शहद डाल रही हूँ, बिल्कुल थोड़ी सी डालनी है। अब मैं इसे अच्छे से मिक्स करके इसे गर्मा गर्म ही हमको सर्व करना होता है।